कपड़ों में फ्रेशनेस नहीं आ रही और फैब्रिक शार्पनर भी क्लीन नहीं कर पा रहा, तो इसकी वजह है आपकी गंदी वॉशिंग मशीन। मेरे लिए ये ट्रांसफॉर्मेशन शुरू हुआ मीशो से मंगाए हुए वॉशिंग मशीन क्लीनिंग टैबलेट के साथ। ये वॉशिंग मशीन टैबलेट क्लीनर डिटर्जेंट की जमी हुई परत, हॉट वाटर स्टेन और पाइप्स के इनर सिस्टम को डीपली क्लीन करता है। मीशो से परचेस किए हुए इस टैबलेट क्लीनर से जीरो एफर्ट के साथ आप अपने वॉशिंग मशीन को हेल्दी और फ्रेश बना सकते हैं। कमेंट्स फॉर बाइंग लिंक। सी यू नेक्स्ट टाइम।